अरे बाप रे! तकिया हिल रहा है, कहीं तकिए में तो भूत नहीं है, कहीं ये तकिए में तो भूत नहीं घुस गया। तेरी बहन का, निकल भूत। भूत नहीं हूँ मैं, तो बस तुम्हारी खर्राटों की आवाज से परेशान होकर उठा हूँ। भाई कृपया थोड़ी कम आवाज करो। चलो घर में सोते हैं।